ಓಮಜ್ಞಾನತಿ ಮಿರಾಂಧಸ್ಯ ಜ್ಞಾನಾಂಜನ ಶಲಾಕಯ ಚಕ್ಷುರುನ್ಮಿಲಿತಂ ಯೇನ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ಚೈತನ್ಯ ಮನೋಭೀಷ್ಟಂ ಸ್ಥಾಪಿತಂ ಯೇನ ಭೂತಲೆ ಸ್ವಯಂ ರೂಪ ಕದಾ ಮಹ್ಯಂ ದದಾತಿ ಸ್ವಪದಾಂತಿಕಂ. ವಂದೇಹಂ ಶ್ರೀ ಗುರು ಶ್ರೀಯುತಪದಕಮಲಂ ಶ್ರೀ ಗುರುನ್ ವೈಷ್ಣವಾಂಶ್ಚ ಶ್ರೀರೂಪಂ ಸಾಗ್ರಜಾತಾಂ ಸಹಗಣಾ ರಘುನಾಥಾನ್ವಿತಂ ತಂ ಸಜೀವಂ ಸಾದ್ವೈತಂ ಸಾವಧೂತಂ ಪರಿಜನಾ ಸಹಿತಂ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ದೇವಂ ಶ್ರೀರಾಧಾ ಕೃಷ್ಣ ಪದಾನ್ ಸಹಗಣಾ ಲಲಿತಾ ಶ್ರೀ ವಿಶಾಖಾನ್ವಿತಾಂಶ್ಚ. ನಮಃ ಓಂ ವಿಷ್ಣು ಪಾದಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಪೃಷ್ಠಾಯ ಭೂತಲೆ ಶ್ರೀಮತೇ ಭಕ್ತಿ ವೇದಾಂತ ಸ್ವಾಮಿನ್ ಇತಿ ನಾಮಿನೆ. ನಮಸ್ತೆ ಸಾರಸ್ವತೆ ದೇವೇ ಗೌರವಾಣಿ ಪ್ರಚಾರಿಣೆ ನಿರ್ವಿಶೇಷ ಶೂನ್ಯವಾದಿ ಪಾಶ್ಚಾತ್ಯ ದೇಶ ತಾರಿಣೆ ವಾಂಚಾ ಕಲ್ಪತರುಭ್ಯಶ್ಚ ಕೃಪಾ ಸಿಂಧುಭ್ಯ ಏವ ಚ ಪತಿತಾನಾಂ ಪಾವನೇಭ್ಯೋ ವೈಷ್ಣವೇಭ್ಯೋ ನಮೋ ನಮಃ. ನಮೋ ಮಹಾವದಾನ್ಯಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರೇಮ ಪ್ರದಾಯತೆ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ನಾಮ್ನೇ ಗೌರ ತ್ವಿಸೇ ನಮಃ. ಹೇ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಾ ಸಿಂಧೋ ದೀನಬಂಧೋ ಜಗತ್ಪತೆ ಗೋಪೇಶ ಗೋಪಿಕಾ ಕಾಂತ ರಾಧಾ ಕಾಂತ ನಮೋಸ್ತುತೆ. ತಪ್ತ ಕಾಂಚನ ಗೌರಾಂಗಿ ರಾಧೇ ವೃಂದಾವನೇಶ್ವರಿ ವೃಷಭಾನುಸುತೆ ದೇವಿ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಹರಿಪ್ರಿಯೆ. ಜಯ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಶ್ರೀ ಅದ್ವೈತ ಗದಾಧರ ಶ್ರೀವಾಸಾದಿ ಗೌರ್ ಭಕ್ತ ವೃಂದ. ಜಯ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಶ್ರೀ ಅದ್ವೈತ ಗದಾಧರ ಶ್ರೀವಾಸಾದಿ ಗೌರ್ ಭಕ್ತ ವೃಂದ. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೇ ಹರೇ, ಹರೇ ರಾಮ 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 ಹರೇ ಹರೇ, ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೇ ಹರೇ, ಹರೇ ರಾಮ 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 ಹರೇ ಹರೇ, ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೇ ಹರೇ, ಹರೇ ರಾಮ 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 ಹರೇ ಹರೇ. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ದೇಶ್ ಕೆ ಪ್ರಿಯ ಭಕ್ತೋ, ಆಪ್ ಸಭಿ ಕೋ ಮೇರಾ ಪ್ರಣಾಮ್. ಔರ್ ಖಾಸ್ ಕರ್ಕೆ ಪದ್ಮಾವತಿ ಮಾತಾಜಿ ಔರ್ ಸೀಮಾ ಮಾತಾಜಿ ಕೋ ಮೇರಾ ಭೂರಿ ಭೂರಿ ಧನ್ಯವಾದ. ಆಪ್ನೆ ಮುಜೆ ಯೇ ಇತನಾ ಅಚ್ಛಾ ಅವಸರ ದಿಯಾ ಹೈ ಗ್ರಂಥರಾಜ್ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತಂ ಆಪ್ ಸಭಿ ಕೆ ಸಮಕ್ಷ ಪಢನೆ ಕಾ ಔರ್ ಉಸ್ ಪರ್ ಥೋಡಿ ಚರ್ಚಾ ಕರ್ನೆ ಕಾ. ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತಂ ಕೆ ಛಟೆ ಸ್ಕಂದ್ ಕೆ ದೂಸರೇ ಅಧ್ಯಾಯ ಕೋ ಪಢ್ ರಹೇ ಹೈ. ಅಜಾಮಿಲ್ ಕಾ ಪ್ರಸಂಗ ಹೈ ಯೇ ಔರ್ ಹಮ್ ಶ್ಲೋಕ ಕ್ರಮಾಂಕ 16 ಸೇ ಆಜ್ ಕಥಾ ಕೋ ಆರಂಭ ಕರೆಂಗೆ. ಹಮ್ ದೇಖ ರಹೇ ಹೈ ಕಿ ಕೈಸೆ ಯಮದೂತ್ಗಣ್ ಅಜಾಮಿಲ್ ಕೋ ಪಾಪಿ ಸಮಜ್ ಕರ್ ದಂಡ ದೇನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಯಮಪುರಿ ಲೇ ಜಾ ರಹೇ ಥೆ. ಉಸಿ ವಕ್ತ ವಹಾಂ ಪರ್ ವಿಷ್ಣುದೂತ್ ಆ ಗಯೇ, ಚಾರ್ ವಿಷ್ಣುದೂತ್, ಔರ್ ಉನ್ಹೋನೆ ನಿಷೇಧ ಕರ್ ದಿಯಾ ಯಮದೂತೋ ಸೇ. ಯಮದೂತೋ ನೆ ಅಪ್ನೆ ಪ್ರವಚನ್ ಮೇ ಕಹಾ ಕಿತನಾ ಪಾಪಿ ಹೈ ಯೇ ಅಜಾಮಿಲ್, ಸಾರೇ ಪಾಪ ಕಿಯೇ ಹೈ ಇಸ್ನೆ, ಸಾರೇ ಜೋ ಧಾರ್ಮಿಕ ನಿಯಮ ಹೈ ಉನ್ಕಾ ಉಲ್ಲಂಘನ್ ಕಿಯಾ ಹೈ ಅಜಾಮಿಲ್ ನೆ, ತೋ ಯೇ ವಾಸ್ತವ ಮೇ ದಂಡನೀಯ ಹೈ, ಐಸಾ ಯಮದೂತೋ ನೆ ಕಹಾ. ವಿಷ್ಣುದೂತ್ ಕಹ ರಹೇ ಹೈ ಕಿ ಅಜಾಮಿಲ್ ಬಿಲ್ಕುಲ್ ಶುದ್ಧ ಹೈ, ವೋ ಥೋಡಾ ಭಿ ಪಾಪಿ ನಹೀ ಹೈ, ಕೋಯಿ ಪಾಪ ನಹೀ ಕಿಯಾ ಉಸ್ನೆ, ಉಸ್ಕೆ ಸಾರೇ ಪಾಪೋ ಕಾ ಪ್ರಾಯಶ್ಚಿತ್ ಕರ್ ಚುಕಾ ಹೈ, ವೋ ಸಾರೇ ಪಾಪ ಕಟ್ ಚುಕೆ ಹೈ. ಜಬ್ ಯಮದೂತ ನೆ ಕಹಾ ಕಿ ಕೈಸೆ ಸಾರೇ ಪಾಪ ಕಟ್ ಗಯೇ, ಇಸ್ನೆ ತೋ ಕೋಯಿ ಪ್ರಾಯಶ್ಚಿತ್ ಕಿಯಾ ಹಿ ನಹೀ, ತಬ್ ವಿಷ್ಣುದೂತೋ ನೆ ಉತ್ತರ ದಿಯಾ ಕಿ ಅಜಾಮಿಲ್ ನೆ ನಾರಾಯಣ ಭಗವಾನ್ ಕಾ ನಾಮ ಉಚ್ಚಾರಣ ಕಿಯಾ ಹೈ, ನಾರಾಯಣ್. ಔರ್ ಯೇ ನಾರಾಯಣ್ ಭಗವನ್ ನಾಮ ಉಚ್ಚಾರಣ ಕರ್ನೆ ಸೇ, ಹರಿ ನಾಮ ಉಚ್ಚಾರಣ ಕರ್ನೆ ಸೇ ಅಜಾಮಿಲ್ ಕೆ ಸಾರೇ ಪಾಪ ಕಟ್ ಚುಕೆ ಹೈ. ತಬ್ ಯಮದೂತನೆ ಕಹಾ ಕಿ ಲೇಕಿನ್ ಅಜಾಮಿಲ್ ನೆ ಕೋಯಿ ಭಗವಾನ್ ನಾರಾಯಣ್ ಕೋ ಥೋಡಿ ನಾ ಪುಕಾರಾ, ವೋ ತೋ ಅಪ್ನೆ ಪುತ್ರ ಕೋ ಪುಕಾರ ರಹಾ ಥಾ. ತೋ ಫಿರ್ ವಿಷ್ಣುದೂತ್ ಕಹತೆ ಹೈ ಸಾಂಕೇತ್ಯಂ ಪಾರಿಹಾಸ್ಯಂ ಕಿ ಭಗವಾನ್ ನಾಮ ಕೈಸೆ ಭಿ ಲೋ, ಸಂಕೇತ ಮೇ ಲೋ, ಹಾಸ್ಯ ಮೇ ಲೋ, ಕಿಸಿ ಭಿ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಮೇ ಭಗವಾನ್ ಕಾ ನಾಮ ಲೋ, ವೋ ನಾಮ ಕಾಮ ಕರ್ ಜಾಯೇಗಾ, ಕ್ಯೂಂಕಿ ಭಗವಾನ್ ನಾಮ ಭಗವಾನ್ ಸೇ ಅಭಿನ್ನ ಹೈ. ಔರ್ ವಿಷ್ಣುದೂತ್ ಕಹತೆ ಹೈ ಕಿ ಸಾರೇ ಪಾಪೋ ಕಾ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಪ್ರಾಯಶ್ಚಿತ್ತ ಹೈ ಭಗವಾನ್ ಹರಿ ಕಾ ನಾಮ ಲೇನಾ, ಭಗವಾನ್ ನಾರಾಯಣ್ ಕೆ ನಾಮ ಕಾ ಉಚ್ಚಾರಣ ಕರ್ನಾ.
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा राम राम हरे हरे। देखते हैं आगे विष्णुदेव अपने प्रवचन में क्या कहते हैं। श्लोक क्रमांक 16, ये श्रीमद् भागवतम के छठे स्कंद का दूसरा अध्याय है। गुरुणाम च लघुणाम च गुरुणी च लघुनी च प्रायश्चित्तानि पापानां न्यवोक्तानि महर्षिभिः। श्रील प्रभुपाद जी इसका अनुवाद करते हैं कि जो महर्षि गण है, जो धर्म के ज्ञाता है, जो हमारे महाजन है, साधु संत है, उन्होंने सब कुछ ठीक से समझ कर ऐसा निर्णय किया है कि जो बहुत भारी पाप है उनका प्रायश्चित्त भी भारी होना चाहिए। बड़ा पाप है तो प्रायश्चित्त बड़ा होना चाहिए, कठिन होना चाहिए, और जो छोटे पाप है उनका प्रायश्चित्त भी छोटा होना चाहिए, ऐसा निर्णय किया है महर्षि लोगों ने। परंतु विष्णुदूत कह रहे हैं, परंतु भगवान नाम का उच्चारण करना, भगवान नाम का उच्चारण करना ये सबसे उत्तम प्रायश्चित्त है, क्योंकि ये सारे पापों को काट देता है, चाहे वो पाप छोटा हो या बड़ा हो। इस संदर्भ में श्रील प्रभुपाद जी परपोट में लिखते हैं, टीका में लिखते हैं कि श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी इस श्लोक के संदर्भ में लिखे हैं कि श्रीमद् भागवतम के दशम स्कंद में वर्णन आता है, दुर्योधन की एक पुत्री थी, उसका नाम था लक्ष्मणा। वो बहुत सुंदरी थी और उसका स्वयंवर हो रहा था, और भगवान कृष्ण के जो पुत्र है सांब, जो भगवान श्री कृष्ण और उनकी पत्नी श्रीमती जाम्बवती देवी से उत्पन्न हुए थे सांब, वो भगवान के ही अंश थे द्वारका में, उन्हें दुर्योधन के पुत्री से विवाह करने की इच्छा हो गई, तो वे भी स्वयंवर में गए, और स्वयंवर में गए और उन्होंने कोई प्रतीक्षा नहीं की कि लक्ष्मणा अपने वर को स्वयं पसंद करेगी। वे सीधा गए और लक्ष्मणा को अपने रथ पर उन्होंने बिठा लिया और द्वारका की ओर चल दिए। तो दुर्योधन, कर्ण और जो अन्य दुशासन आदि जो कौरव थे, उन्हें बहुत क्रोध आया कि यहाँ पर स्वयंवर हो रहा है और ये कृष्ण का पुत्र सांब इतना बड़ा दुस्साहस कर रहा है कि यहाँ पर स्वयंवर में आता है और हमारे बेटी को, लक्ष्मणा को, अपने रथ पर बिठा कर ले जा रहा है, तो ये तो ठीक नहीं है, ये हमारा अपमान है, ये कौरवों का अपमान है यदुओं द्वारा। तो ऐसा विचार करके दुर्योधन, दुशासन, कर्ण और आदि महारथी लोग सब एक साथ, 6 महारथी एक साथ आकर उन्होंने सांब पर आक्रमण किया। सांब अकेले थे लेकिन बिल्कुल निर्भय थे, उन्होंने अपना धनुष बाण लिया और सारी कौरव सेना के साथ वो जूझे और युद्ध किया, और बहुत वीरता के साथ युद्ध किया, और बहुत कठिन जा रहा था कौरवों को सांब को परास्त करना, लेकिन अंत में सांब अकेले थे और कौरव महारथी कई सारे थे, कम से कम 6 महारथी थे जो सांब से एक ही समय पर युद्ध कर रहे थे, सारे दिशाओं से उन पर आक्रमण कर रहे थे। तो धीरे धीरे सांप का धनुष टूट गया और सांप को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया, सांप को कैदी बना लिया।
जब श्री कृष्ण भगवान को ये इस बात का पता चला कि उनके पुत्र सांब लक्ष्मणा से विवाह करने के लिए हस्तिनापुर गए थे और वहां पर इस प्रकार से बिल्कुल अन्याय करके 6-7 महारथियों ने एक साथ आक्रमण किया सांब पर और सांब को कैदी बना रखा है, तो भगवान कृष्ण को ये बात अच्छी नहीं लगी और उन्होंने महाराज उग्रसेन के सामने ये बात रखी। महाराज उग्रसेन को बहुत क्रोध आया कि हमारे यदुकुल के सांब को इतना बड़ा दुस्साहस किया इन कौरवों ने, एक पशु की तरह उसे पकड़कर उसे गिरफ्तार कर लिया है, उसे कैदी बना रखा है, ये ठीक नहीं है। तो उग्रसेन महाराज ने, भगवान कृष्ण ने, सबने ऐसा निश्चय कर लिया कि हम यदु सेना को लेकर हस्तिनापुर जाएंगे और हस्तिनापुर आक्रमण करेंगे, कौरवों को हराकर उन्हें परास्त करके सांब को मुक्त कर देंगे कैद से और सांब का और लक्ष्मणा का विवाह करेंगे। ऐसा विचार करके, ऐसा निश्चय करके यदु सेना द्वारका से बिल्कुल निकलने ही वाली थी, तब हमारे दाऊ जी श्री बलराम जी उन्होंने कहा कि देखिए, कौरव और यादव ये संबंधी है और हमारे बहुत मित्र है कौरव, तो इस बात को लेके हमें हमारे इतने जो वर्षों से अच्छे संबंध है वो नहीं तोड़ने चाहिए, मुझे एक अवसर दीजिए, बलराम जी कह रहे थे, मुझे एक अवसर दीजिए, मैं जाता हूँ हस्तिनापुर और वो दुर्योधन तो मेरा शिष्य है, मैंने उसे गदा चलाना सिखा है, युद्ध करना सिखाया है मैंने, तो मेरा शिष्य है दुर्योधन और दुर्योधन लक्ष्मणा का पिता भी है, तो मैं जाकर हस्तिनापुर जाकर दुर्योधन से बात करता हूँ और कुछ समझौता करता हूँ और आक्रमण करने की, युद्ध करने की कोई आवश्यकता नहीं है, खामखा कितने लोग मर जाएंगे, तो युद्ध ना करें, मुझे एक अवसर दीजिए, मैं जाकर सब ठीक कर देता हूं। तो जैसे श्री बलराम जी ने यह प्रस्ताव रखा तो कृष्णा और महाराज उग्रसेन उन्होंने बलराम जी के इस शांति के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया और कहा कि ठीक है, आप जाइए और यदि कौरव आपकी बात नहीं मानते तब फिर हम आपकी सहायता करने के लिए आ जाएंगे और वहां पर युद्ध करके सांब को मुक्त कर देंगे और सांब और लक्ष्मणा का विवाह कर देंगे। बलराम जी ने कहा ठीक है और बलराम जी अपने रथ पर सवार होकर हस्तिनापुर आ गए। श्रील विश्वनाथ चक्रधर ठाकुर लिखते हैं इस श्लोक के तात्पर्य में ये कथा। बलराम जी हस्तिनापुर पहुंच गए। हस्तिनापुर अर्थात आज जो दिल्ली शहर जिसे कहते हैं वहीं पर हस्तिनापुर हुआ करता था, जो सारे भारतवर्ष की राजधानी थी 5,000 वर्ष पहले। तो बलराम जी वहां पहुंच गए अपने रथ पे बैठकर और उन्होंने संदेश भेजा हस्तिनापुर के महल में, संदेश भेजा कि जाकर बताइए महाराज धृतराष्ट्र को और राजकुमार दुर्योधन को कि मैं यहाँ पर आकर ठहरा हूं। तो हस्तिनापुर एक शहर था और उस शहर के बाहर कुछ वाटिकाएं थे, कुछ बगीचे थे, तो एक बगीचे में बलराम जी ठहर गए। जैसे ही अंदर हस्तिनापुर के महल में ये संदेशा उन्हें मिला कि बलराम जी आए हैं स्वयं और हस्तिनापुर के बाहर रुके हैं और मिलना चाहते हैं, तो महाराज धृतराष्ट्र ने तुरंत भीष्मदेव, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, दुर्योधन, दुशासन, कर्ण, इन सभी को भेजा उस वाटिका में बलराम जी का स्वागत करने के लिए। तो दुर्योधन, भीष्मदेव सभी लोग
बलराम जी का स्वागत करने के लिए उस वाटिका में आ गए। और बलराम जी को देखकर दुर्योधन बहुत प्रसन्न हुए, क्योंकि उनके गुरु थे वो। तो दुर्योधन ने प्रणाम किया बलराम जी को, और बलराम जी को बहुत सारे चीजें भेंट दिए और मीठे मीठे शब्दों से उनका स्वागत किया और कहा कि बलराम जी आपका स्वागत है, आप हस्तिनापुर आए हो, कृपया करके अंदर आइए, हम आपका स्वागत करना चाहते हैं, आपका सत्कार करना चाहते हैं, आपकी सेवा करना चाहते हैं। तब बलराम जी ने कहा कि मैं तुम्हारे इस भाव से बहुत प्रसन्न हूं दुर्योधन, परंतु मेरे जो छोटे भाई है श्री कृष्ण, उनके पुत्र है साम, वे आपके पुत्री से विवाह करने के लिए आए थे स्वयंवर में, और लक्ष्मणा को ले जा रहे थे, तब आपने कई सारे महारथियों ने, 6-7 महारथियों ने एक ही समय उन पर आक्रमण किया, ये अन्याय है, ये उचित नहीं है, और तुमने उसे कैदी बनाकर रखा है। आप कृपया करके ध्यान दीजिए इस बात पर कि सांब ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, वे भगवान श्री कृष्ण के पुत्र है, वो बहुत बहुत प्रतापवान है, बहुत महान है, बहुत शूरवीर है, और उनका विवाह लक्ष्मणा से अवश्य होना चाहिए। तो आप कृपा करके तुरंत सांब को मुक्त कर दीजिए कारागृह से, और सांब और लक्ष्मणा का विवाह करके उन्हें द्वारका आदर पूर्वक रवाना कीजिए मेरे साथ। जब बलराम जी ने ये कहा तब दुर्योधन को बहुत क्रोध आया। देखिए कितना नालायक है दुर्योधन, अपने गुरु जी पर, बलराम जी पर क्रोध कर रहा है। कहता है कि आप ऐसी बात कह कैसे सकते हो, क्या आप जानते नहीं हो कि सारे पृथ्वी के राजा, चक्रवर्ती सम्राट कौरव है, कौरव कुल के जो राजा है उन्होंने हजारों हजारों वर्षों से इस सारे पृथ्वी पर राज्य किया है, महाराज धृतराष्ट्र और उनका पुत्र मैं, हम इस जगत के राजा है, सम्राट है, और आप लोग जो हो यदु लोग, जो वहां पर समुद्र में छिपकर द्वारका में रहते हो, आपको वहां पर रहने का स्थान हमने दिया है, हमारी आज्ञा से, हमारे आशीर्वाद से आप लोग वहां पे रह सकते हो। आपका जो यदु कुल का जो राज्य है द्वारकापुरी, वो हमारे वजह से है, यदि हम चाहे तो आपको वहां से निकाल सकते हैं। आप कैसे बात कर रहे हो कि साम का विवाह मेरी पुत्री लक्ष्मणा के साथ होना चाहिए? थोड़ा क्या अपना, आपका क्या स्तर है और हमारा क्या ऊंचा स्तर है, इसे समझ के बात कीजिए, थोड़ा ठीक से बात कीजिए। हम कभी भी ऐसा नहीं होने देंगे, साम को कैदी बना के रखा है, उसे कैदी बना के रखेंगे, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। ऐसा कह के दुर्योधन श्री बलराम जी को अपनी पीठ दिखाकर हस्तिनापुर के अंदर चला गया। हरे कृष्ण। जब दुर्योधन ने श्री बलराम जी का इस प्रकार अपमान किया, श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं कि वहां पर अंदर कारागृह में सांब बिल्कुल निश्चित होकर बैठा था, यहां पर इतना सब कुछ चल रहा है, वाद विवाद चल रहा है, लेकिन अंदर कारागृह में, हस्तिनापुर के कारागृह में सांब बिल्कुल निश्चित होकर बैठा था। श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर लिखते हैं क्यों? क्योंकि सांब को पूरा भरोसा था कि मेरे पिताजी और मेरे चाचा श्री कृष्ण और श्री बलराम जी मेरी अवश्य रक्षा करेंगे। अवश्य रक्षी बे कृष्ण विश्वास पाला, शरणागति का ये स्वरूप है। पूरा विश्वास, पूरा भरोसा होना कि मैं भगवान का हूं
और भगवान ही मेरे पालक है, भगवान ही मेरे माता पिता धाता है और भगवान ही मेरे रक्षक है। एक बहुत महान वैष्णव है, ब्रजवासी वैष्णव, उन्होंने लिखा है, मुझे ठीक से स्मरण नहीं है लेकिन उन्होंने लिखा है, एक दोहा लिखा है जिसमें कहते हैं, उनका नाम है श्री हरिराम व्यास जी, बहुत महान संत है, उच्च कोटि के भक्त है श्रीमती राधा रानी के, और वे वृंदावन में लिखते हैं, केह केवल भजन को, केह केवल आचार, व्यास भरोसे कुहरी को सोवत पाव पसार। कहते हैं कोई लोगों को अपने भजन पर भरोसा होता है कि मैं मेरे भजन के बल पर भगवत प्राप्ति कर लूंगा, केह के बल भजन को, भजन के बल पर उनको भरोसा होता है, केह के आचार, और कुछ लोगों को अपने आचार पर भरोसा होता है कि मेरा बहुत सदाचार है, मैं बहुत सदाचारी व्यक्ति हूं तो मेरा उद्धार हो जाएगा, भगवत प्राप्ति हो जाएगी। तो कुछ लोगों को भरोसा होता है अपने भजन पर, कुछ लोगों को भरोसा होता है अपने सदाचार पर। केह केवल भजन को, केह के आचार, व्यास भरोसे कुंवरी को सोवत पाव पसार। लेकिन मैं श्री हरिराम व्यास, व्यास भरोसे कुंवरी को, लेकिन मेरा भरोसा है श्रीमती राधा रानी किशोरी जी, मेरा पूरा भरोसा है श्री जी पर, व्यास भरोसे कुंवरी को सोवत पाव पसार, और मैं बिल्कुल निश्चिंत होकर पैर पसार कर निश्चिंत हो गया हूं, आराम कर रहा हूं, क्योंकि मुझे पूरा भरोसा राधा रानी पर है कि राधा रानी मुझे बचा लेगी, अवश्य रक्षी मैं कृष्ण विश्वास पालन। ये है भक्त की भावना, भक्त बिल्कुल निश्चिंत रहता है। वो क्या चैतन्य चरितामृत में कहा गया है, श्री चैतन्य महाप्रभु सिखाते हैं हमें कि भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकल अशांत, कृष्ण भक्त निष्काम अत अव शांत। बहुत सुंदर श्लोक है ये श्री चैतन्य चरितामृत में। श्री चैतन्य महाप्रभु श्री कृष्णदास कविराज गोस्वामी हमें सिखाते हैं कि भुक्ति मुक्ति कामी सिद्धि सकल अशांत, जिसे भुक्ति की कामना है अर्थात इस भौतिक जगत में अपने इंद्रियों से जो भोग करना चाहता है, मुक्ति, और जिसे मुक्ति की अभिलाषा है, जिसे मुक्ति की इच्छा है, जो इस भौतिक जगत में जन्म मृत्यु जरा व्याधि के चक्र से मुक्त हो जाना चाहता है, भुक्ति मुक्ति सिद्धि, और जिसे योगिक सिद्धियां प्राप्त करनी है, जो सिद्धि प्राप्त करना चाहता है, अणिमा महिमा लघिमा आदि जो सिद्धियां हैं, सिद्धियां प्राप्त करना चाहता है, उसे कहते हैं सिद्धि कामी। तो भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकल अशांत, हमेशा अशांत रहता है, जिसे भुक्ति चाहिए, जिसे मुक्ति चाहिए, जिसे सिद्धि चाहिए, ऐसा व्यक्ति हमेशा अशांत रहता है क्योंकि बहुत सारे कामनाएं हैं। भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकल अशांत, कृष्ण भक्त निष्काम अत एव शांत। परंतु कृष्ण भक्त निष्काम होता है, कृष्ण भक्त अन्य अभिलाषित शून्य होता है, कृष्ण भक्त को कोई कामना नहीं होती है इंद्र तृप्ति की या मुक्ति की या सिद्धि की, बिल्कुल नहीं। वो तो केवल मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवतात् भक्तिर अहेतुकी, तो भक्त को केवल भक्ति चाहिए और कुछ नहीं। इसीलिए श्रील प्रभुपाद जी कहते थे कि इन कृष्णा कॉन्शियसनेस द मीन्स एंड द एंड इज द सेम। जो हमारा हमारी जो साधना है और जो साध्य वस्तु प्राप्त होने के बाद में जो हमें करना है वो एक ही है। यहां पर भी हम हरिनाम संकीर्तन करेंगे और भगवत धाम जाकर भी हरिनाम संकीर्तन करेंगे, क्योंकि एक ही है। श्री नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं गोलोकेर प्रेमधन हरिनाम संकीर्तन, गोलोकेर प्रेमधन हरिनाम संकीर्तन। ये गोलोक वृंदावन आध्यात्मिक जगत, अप्राकृत जगत, चिन्मय जगत की जो संपत्ति है, गोलोकेर प्रेम धन हरिनाम संकीर्तन, वह हरिनाम संकीर्तन जो हमें श्री गौरांग महाप्रभु और हमारे आचार्य गणों के द्वारा प्राप्त हो चुका है।
इस भौतिक जगत में। तो इसीलिए कृष्ण भक्त निष्काम होता है, कोई काम वासना नहीं होती है कृष्ण भक्त को, अतएव शांत, इसीलिए वो वास्तव में शांत रहता है। भगवान कृष्ण गीता जी में कहते हैं, भोक्तारम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सूरिदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा माम शांतिम रच्छति। जो भगवान कृष्ण को जानता है कि भगवान सर्वलोक महेश्वरम, भगवान सर्वलोक के महेश्वर है, महाईश्वर है, श्री कृष्ण ही भगवान है, ऐसा व्यक्ति शांति को वास्तव में प्राप्त करता है। तो श्रील विश्वनाथ चंद्र ठाकुर लिखते हैं कि सांब दुर्योधन के कारागृह में बिल्कुल निश्चिंत होकर निर्भय होकर बैठा था, सोवत पाव पसार। साम भरोसा कृष्ण का, सोवत पाव पसार। साम को भगवान कृष्ण पर पूरा भरोसा था, अपने पिताजी पर पूरा भरोसा था कि ये दुर्योधन मेरा कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कहते हैं एक बहुत महान भक्त है भगवान के, वे कहते हैं कि शुक्र शनिचर राहु केतु ये सब तेरे चेरो, जान की नाथ सहाय करे तो कौन बिगाड़ सके नर मेरो। कहते हैं कि ये शुक्र शनि राहु केतु ये सब तेरे चेरो, ये सब भगवान के चेले हैं, चेले नौकर हैं। शुक्र शनिचर राहु केतु ये सब तेरे चेरो, जान की नाथ सहाय करे तो कौन बिगाड़ सके नर मेरो। गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं, अगर जान की नाथ मेरी सहायता करे, भगवान राम मेरे साथ है, तो ये शुक्र शनि राहु केतु क्या बिगाड़ लेंगे, क्या बिगाड़ लेंगे। शुक्र शनि चर राहु केतु ये सब तेरे चेरो, जान की नाथ सहाय करे तो कौन बिगाड़ सके नर मेरो। इसे कहते हैं श्रद्धा, विश्वास। श्रद्धा शब्द विश्वास को ले, सुदृढ़ निश्चय कृष्ण भक्ति कैला सर्व कर्म कृत है। श्री कृष्णदास कविराज गोस्वामी श्रद्धा की परिभाषा लिखते हैं चैतन्य चरितामृत में। श्रद्धा शब्द विश्वास कैला सुदृढ़ निश्चय, श्रद्धा शब्द का अर्थ है कि बिल्कुल ऐसा विश्वास होना चाहिए। श्रद्धा शब्द विश्वास कोई लो सुदृढ़ निश्चय, सुदृढ़ ऐसा निश्चय होना चाहिए कि कृष्ण भक्ति कैले सर्व कर्म कृत है, कृष्ण भक्ति करने से सब कुछ मुझे मिल जाएगा, मैं सब कुछ हासिल कर सकता हूं बस कृष्ण भक्ति करने से, दूसरा कोई अन्य चीज अन्य क्रिया करने की आवश्यकता नहीं है। इसे कहते हैं श्रद्धा। तो शाम को पूरी श्रद्धा थी, पूरी विश्वास था कि भगवान मुझे बचा लेंगे। जब दुर्योधन ने इस प्रकार अपमान किया श्री बलराम जी का, बलराम जी को बहुत क्रोध आया और बलराम जी ने अपना हल लिया, प्लाव। बलराम जी के दो शस्त्र हैं, गदा जो दुर्योधन को उन्होंने सिखाया था, लेकिन हल का प्रयोग करना नहीं सिखाया था। वो केवल बलराम जी उसका प्रयोग कर सकते हैं, अपना हल निकाला और गंगा को आदेश दिया, हे गंगा देवी आपका जो जल है उसका बहुत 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 वर्धन करो। तो गंगा में तुरंत बाढ़ आ गई, गंगा जी में तुरंत बाढ़ आ गई और गंगा जी विशाल समुद्र के भांति हो गई, बहुत विशाल हो गई गंगा, गंगा जी जो हस्तिनापुर के बिल्कुल निकट है। और फिर अपने हल को लेकर बलराम जी संपूर्ण हस्तिनापुर नगरी को उस विशाल गंगा सागर में डुबाने लगे। और जब बलराम जी ने अपने हल का प्रयोग किया, पूरी पृथ्वी कट गई और हस्तिनापुर पृथ्वी से बिल्कुल हट गया, हस्तिनापुर जो नगर था वो पृथ्वी से बिल्कुल भिन्न हो गया और उसे खींचने लगे बलराम जी गंगा जी की तरफ, गंगा जी की ओर।
और इतने बड़े बड़े महारथी भीष्म देव, द्रोणाचार्य, दुशासन, दुर्योधन, कर्ण, ये बिल्कुल गिर गए। ऐसा लगा कि बहुत बड़ा भूकंप हुआ हो, और भूकंप ही नहीं, सुनामी नहीं, अभी पूरी नगरी, पूरी हस्तिनापुर नगरी एक सुनामी में जाकर मिलने वाली थी। सुनामी तो था वहां पर गंगा में, लेकिन ये नगरी को भी, हस्तिनापुर नगर को भी खींचकर बिल्कुल उस सुनामी में फेंकने वाले थे बलराम जी। देखिए, बिल्कुल ये अद्वितीय प्रसंग है, ऐसा कोई अन्य उदाहरण नहीं, बलराम जी बलराम जी है। तो बलराम जी ने ऐसा किया तो बिल्कुल दुर्योधन अपने होश में आ गया, उसे अपनी मूर्खता का बोध हो गया, मूर्खता का, अपने अपराध का उसे ज्ञान हो गया, और वो आया अपने सारे मंत्रियों को लेकर और बलराम जी के चरण कमलों में गिर गया और बहुत प्रार्थना की उसने, याचना की बलराम जी से, बलराम जी को प्रसन्न किया, तुष्ट किया, क्षमा मांगी, क्षमा याचना की, और कहा कि मुझे एक अवसर दीजिए, मैं अभी तुरंत जाकर शाम को मुक्त करता हूँ और मेरी जो बेटी है लक्ष्मणा उन दोनों का विवाह करता हूँ और बहुत सारी डाउरी भी देता हूँ। तो इस प्रकार से सांब मुक्त हो गया कारागृह से, केवल कृष्ण बलराम पर भरोसा रखकर, विश्वास रखकर। तो यहां पर श्रील विश्वनाथ चक्र ठाकुर कहते हैं कि भक्त ऐसा होता है, भक्त को हमेशा भगवान पर भरोसा होता है, विश्वास होता है। अगला श्लोक, तो यहां पर विष्णु कह रहे हैं कि कोई भी पाप क्यों ना हो, बड़ा हो छोटा हो, गुरु पाप हो, लघु पाप हो, छोटा पाप हो, बड़ा पाप हो, लेकिन भगवान नाम उच्चारण, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। श्रील प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिखते हैं कि कोई भी भगवान का नाम हम ले सकते हैं, कृष्ण, बलराम, हरि, नारायण, ये सारे भगवान के नाम है, नाम नाम कारी बहुधा निज सर्व शक्ति, और सभी नामों में संपूर्ण शक्ति है। जो भी भगवान का नाम हमारे हृदय को भाता है, जो भी भगवान नाम हमारे हृदय को प्रेरणा देता है, वो नाम में हमें आसक्ति रखकर, विश्वास रखकर उसका निरंतर जप करना चाहिए, कीर्तन या सदा हरि। और श्रील प्रभुपाद जी लिखते हैं कि कोई भी नाम लेने से हमें तुरंत निर्भयता प्राप्त हो जाती है। भजहु रे मना श्री नंद नंदना अभय चरणार विंदरे, हमने चाहे छोटा पाप किया हो, बड़ा पाप किया हो, एक पाप किया हो, कई सारे पाप किए हो, यदि हम भगवान नाम का उच्चारण करते हैं तो सारे के सारे पाप हमारे नष्ट हो जाएंगे, ऐसा विष्णुदूत कहते हैं। श्लोक क्रमांक 17, तयस्तानी अघानी पूयन्ते तपोदान व्रतादिभिः नाधर्म जम तद हृदयम तद अपि शांघ्रि सेवया। अनुवाद में श्रील प्रभुपाद जी लिखते हैं, तपस्या करने से, विभिन्न प्रकार के व्रत करने से, दान देने से, और अन्य जो प्रायश्चित्त के व्रत आदि दान, जो भी पुण्य कर्म है पाप काटने के, उनसे कुछ मात्रा में पाप कट जाएंगे, लेकिन जो पाप करने की वृत्ति है हमारे हृदय में, जो पाप बीज है हमारे हृदय में, उसका नाश नहीं हो सकता ये प्रायश्चित आदि करने से। लेकिन लिखा है कि तद अपि शांघ्री सेवया, ईशांघ्री सेवया, ईश अर्थात ईश्वर भगवान कृष्ण, ईशांघ्री अर्थात अंग्री अर्थात भगवान के चरण कमल, हमारे पंकज आंघ्री प्रभु, श्री मायापुर धाम के हमारे पुजारी जो भगवत धाम लौट गए, श्री पंकज आंघ्री प्रभु, पंकज अर्थात कमल का फूल और अंग्री अर्थात उनके पैर। तो
ईशांग्री अर्थात भगवान के चरण कमल, सेवया जो भगवान के चरण कमलों की सेवा करता है, उसके सारे पाप तो कट जाते हैं, और जो पाप करने की प्रवृत्ति है, जो पाप करने की इच्छा है, जो पाप बीज है हृदय में, जो ये हृदय रोग है पाप कर्म करने का, वो भी नष्ट हो जाता है, पाप बीज भस्म हो जाते हैं। भगवान के चरण कमलों का आश्रय लेने से और भगवान के चरण कमलों की सेवा करने से। यहां पर श्रील प्रभुपाद जी कहते हैं तात्पर्य में कि जो भी भौतिक इच्छाएं हैं हमारे इस भौतिक जगत में, वे सारे पाप प्रवृत्ति के ही कारण हैं, क्योंकि हम जो कोई चीज भोगना चाहते हैं इस भौतिक संसार में, भौतिक जगत में, वो पाप ही है, क्योंकि हम भोक्ता नहीं है। भोक्ता कौन है? भोक्तारम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सूर्यदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा माम शांतिम रचति। भगवान कृष्ण भोक्ता है, हम भोक्ता नहीं है। तो हम किसी भी चीज को इस भौतिक जगत में भोगना चाहे तो वो हमारी मूर्खता है और उससे हमें पाप ही मिलेंगे। श्री प्रभुपाद जी लिखते हैं, शुद्ध भक्ति क्या है? उत्तमा भक्ति या शुद्ध भक्ति है अन्य अभिलाषिता शून्य। दूसरी कोई अभिलाषा नहीं होनी चाहिए, केवल अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्ति। भगवत भक्ति करनी है अनुकूल भाव से, प्रतिकूल भाव से नहीं। भगवान का स्मरण करना है प्रेम से, प्रेम पूर्वक, अनुकूल भाव रखकर। महाराज कंस भी भगवान का स्मरण करते थे, लेकिन प्रतिकूल भाव रखकर। हमें वैसा नहीं करना, हमें गोपियों के पथ पर चलना है। गोपियां भी स्मरण करती थी भगवान का, कृष्ण का, लेकिन प्रेम पूर्वक। उसे कहते हैं अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्ति उत्तमा, उत्तमा भक्ति। श्री प्रभुपाद जी कहते हैं कि जो भक्ति के मार्ग पर अच्छी तरह से स्थित है, ऐसे व्यक्ति, ऐसे भक्त के हृदय में इंद्रिय तृप्ति, इस भौतिक जगत में भोग करने की इच्छा नहीं रह जाती। तो हमें हमारे हृदय का थोड़ा निरीक्षण करना चाहिए। यदि हमारे मन में, हमारे हृदय में भोग प्रवृत्ति है, इस भौतिक जगत में कुछ इंद्रिय तृप्ति करने की इच्छा है, यदि हम किसी को देखते हैं और सोचते हैं कि मैं इस व्यक्ति के साथ संग करूं, भोगूं, या ये खाने की इच्छा है, इस रेस्टोरेंट में जाकर मैं खाना चाहता हूं, जो भी भोग करने की हमारी इच्छाएं हैं, यदि ऐसे इच्छाएं हैं हमारे मन में, हमारे हृदय में, तो हमें जान लेना चाहिए कि अभी हम भक्ति में बहुत आगे नहीं बढ़े। श्रील प्रभुपाद जी लिखते हैं कि जो भगवान के अच्छे भक्त होते हैं, उन्हें इस भौतिक जगत में ये सब चीजें भोगने की, इंद्र तृप्ति करने की इच्छा नहीं रहती, क्योंकि भगवान नाम लेने से उनका हृदय पूर्णतः शुद्ध हो चुका है। श्लोक क्रमांक 18। अज्ञानाद् अथवा ज्ञानाद् उत्तम श्लोक नाम यत् संकीर्तितम् अघम् पुंसो दहेत् एधो यथा नलः। ये बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है और आज की कथा का ये अंतिम श्लोक है, तो कृपया ध्यान दीजिए। श्लोक क्रमांक 18। विष्णुदूत कह रहे हैं, अज्ञानाद् अथवा ज्ञानाद् उत्तम श्लोक नाम यत् संकीर्तितम् मघम पुंसो दहे देधो यथा नलः। अज्ञानाद् न जानते हुए अथवा या ज्ञानाद् अच्छी तरह से जानकर उत्तम श्लोक नाम, यदि हम उत्तम श्लोक, भगवान कृष्ण जो सर्वोत्तम श्लोकों द्वारा वर्णित है, भगवान कृष्ण जिनकी स्तुति बहुत ही सुंदर, सुमधुर,
उत्तम श्लोकों द्वारा हमारे वेदों में की गई है, अर्थात उत्तम श्लोक अर्थात भगवान कृष्ण, उत्तम श्लोक का नाम, भगवान कृष्ण का नाम यदि हम लेते हैं, भगवान नाम की महिमा जानते हुए या भगवान नाम की महिमा न जानते हुए, जैसा भी हो, अज्ञानाद अथवा ज्ञानाद उत्तम श्लोक नाम यत संकीर्तितम अघम पुंसो दहेद, दहेद अर्थात जलाकर भस्म कर देना। यदि हम उत्तम श्लोक नाम संकीर्तितन, यदि हम भगवान कृष्ण के नाम का उच्चारण करेंगे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, यदि हम भगवान नाम का उच्चारण करेंगे तो अघम पुंसः, किसी व्यक्ति के जो कोई भी पाप है, अघम अर्थात पाप, जो कोई भी पाप है, दहेत, दहेत मतलब दहन कर देना, उनको जलाकर भस्म कर देना। भगवान नाम हमारे सारे पापों को जलाकर भस्म कर देता है। कैसे? दहेत एध यथा अनल, अनल अर्थात अग्नि, अग्नि यथा जिस प्रकार एध सूखी घास को जिस प्रकार अग्नि जलाकर राख कर देती है, भस्म कर देती है, उसी प्रकार हमारे जो अनंत अनंत पाप है, जो सूखी घास के एक पर्वत के समान है, लेकिन उत्तम श्लोक नाम संकीर्तितम, उत्तम श्लोक भगवान श्री कृष्ण के नाम का संकीर्तन करना एक इस सूखे घास के पर्वत को अग्नि देने के समान है। वो अग्नि क्या करती है? पूरे घास के, सूखे घास के उस विशाल पर्वत को जलाकर राख कर देती है। कुछ ही देर में वो जलकर पूरा भस्म हो जाएगा। फिर कोई आके ढूंढेगा, अरे कहां गई घास, नहीं मिलेगी घास, जलकर भस्म हो गई। हमारे पाप भी इसी प्रकार नष्ट हो जाते हैं, जैसे ही हम उत्तम श्लोक कृष्ण के नाम का उच्चारण मात्र करते हैं, उच्चारण मात्र बस। अज्ञानाद अथवा ज्ञानाद, हमें भगवान नाम के महिमा का ज्ञान हो या नहीं हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भेद नहीं है। बस भगवान नाम का उच्चारण करने से, चाहे कोई ज्ञानी हो चाहे कोई अज्ञानी हो, सारे जो संचित पाप है उनका नाश हो जाता है। व्रजे प्रसिद्धम नवनीत चोरम गोपांगनानाम च दुकूल चोरम अनेक जन्मार्जित पाप चोरम चौराग्रगण्यम पुरुषम नमामि। भगवान कृष्ण ऐसे एक अद्वितीय महान चोर है, दिव्य चोर है, कि जो अनेक जन्म अर्जित पाप चोरम, हमारे अनेक जन्मों के पापों को चोर लेते हैं, ऐसे है हमारे भगवान कृष्ण। इसीलिए भगवान कृष्ण का नाम का कीर्तन करना चाहिए। उत्तम श्लोक नाम यत संकीर्तितम अघम पुंसो दहेद एधो यथा अनलह। बहुत सुंदर श्लोक है ये, अज्ञानाद अथवा ज्ञानाद, उत्तम श्लोक नाम यत संकीर्तितम अघम पुंसो दहेद एधो यथा अनलह। इसीलिए भगवान के नाम का उच्चारण करना चाहिए हमेशा, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। पापों को काटने के लिए नहीं, प्रेम प्राप्ति के लिए। कृष्ण प्रेम बिना व्यर्थ दरिद्र जीवन, दास को हे वेतन मोरा देह प्रेम धन। कृष्ण प्रेम धन प्राप्ति के लिए हम भजन करते हैं, नाम भजन करते हैं, जैसे ठाकुर हरिदास महाशय ने किया था। भगवत प्रेम चाहिए बस, और कुछ नहीं चाहिए। ये पाप कटना, मुक्ति मिल जाना, नरक से बच जाना, अधोगति से बच जाना, ये सब तो बिल्कुल शूद्र प्रेम
प्रभाव है भगवान नाम का, इनसिग्निफिकेंट इफेक्ट ऑफ चैंटिंग द होली नेम ऑफ कृष्ण, लिबरेशन, फ्रीडम फ्रॉम ऑल सिंफुल रिएक्शंस, ये कोई मुख्य हेतु नहीं है हमारे भक्ति का, हमारे नाम भजन का। नाम भजन का एक ही हेतु है हमारा, बस हम भगवान को खुश करना चाहते हैं, भगवान को संतुष्ट करना चाहते हैं, समसिद्धिर हरि तोषण, इसीलिए कर रहे हैं हम। भगवान कहते हैं सततम कीर्तयन्तो माम, इसीलिए हम हमेशा भगवान के नाम का कीर्तन करना चाहते हैं, क्योंकि भगवान की आज्ञा है, भगवान प्रसन्न होंगे इससे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। यहां पर श्रील प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिखते हैं कि अग्नि काम करेगी, जो आग है वो जलाकर भस्म कर देगी, चाहे हम अग्नि के प्रभाव को जाने या ना जाने। यदि अग्नि है और कोई बच्चा उसमें, श्रील प्रभुपाद जी लिखते तात्पर्य में, अपना हाथ डालता है तो अग्नि ऐसा विचार नहीं करेगा कि अरे ये अज्ञानी बालक है, नहीं जानता कि मैं बहुत बहुत तेज हूं, बहुत उष्ण हूं। नहीं, जो अग्नि है वो अग्नि अपना काम करेगी, चाहे वो बालक जाने या ना जाने। उसी प्रकार भगवान नाम की महिमा को हम समझे या ना समझे, जाने या ना जाने, भगवान नाम अपना काम करेगा। क्या है भगवान नाम का प्रभाव? सारे पाप कर्म नष्ट हो जाएंगे और हमें भगवत प्राप्ति हो जाएगी। तारो मध्य सर्वश्रेष्ठ नाम संकीर्तन, निरपराध नाम ले ले पावे प्रेम धन, प्रेम धन मिल जाएगा हमें। इसीलिए श्री चैतन्य महाप्रभु ने हमें आदेश दिया है श्री चैतन्य चरितामृत में, प्रभु कहे वैष्णव सेवा नाम संकीर्तन, दुई कर शीघ्र पावे श्री कृष्ण चरण। बस दो चीजें करो, वैष्णव की सेवा करो, वैष्णव अपराध मत करो, वैष्णव की सेवा करो। प्रभु कहे वैष्णव सेवा नाम संकीर्तन, और नाम संकीर्तन करो, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। ये हरे कृष्ण महामंत्र श्री चैतन्य देव भगवान ने श्री चैतन्य भागवत में स्वयं दिया है। ये हरे कृष्ण महामंत्र श्री चैतन्य महाप्रभु चैतन्य भागवत में कहे है दो बार कि ये हरे कृष्ण महामंत्र का जाप करो। श्री चैतन्य महाप्रभु स्वयं कहे है हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। प्रभु कहे वैष्णव सेवा नाम संकीर्तन, दुई कर शीघ्र पावे श्री कृष्ण चरण। केवल दो चीजें करने से, वैष्णव सेवा और हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करने से शीघ्र पावे, बहुत जल्दी हमें प्राप्त हो जाएंगे श्री कृष्ण चरण, भगवान के चरण कमल प्राप्त हो जाएंगे, हमें भगवत प्राप्ति हो जाएगी। अई नंद तनुजा किंकरम पतितम माम विषमे भवाम्बुदो, कृपया तव पाद पंकज स्थित धूलि सदृशम विचिंतय। ये जो प्रार्थना है पांचवें श्लोक में शिक्षाष्टकम की, ये सार्थक हो जाएगा, भगवत प्राप्ति हो जाएगी हमें। तो यहां पर कथा को हम विराम देंगे, 10:50 हो गए हैं और बचे हुए 5-6 मिनट यदि कोई भक्तों को कोई कमेंट करना है, कुछ कहना है या कोई प्रश्न है तो हम कर सकते हैं। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, हरिनाम प्रभु की जय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद जी महाराज की जय, कृष्ण कथा देश के सारे भक्तों की जय, निताई गौर प्रेमानंदी हरि हरि बोल। बहुत बहुत धन्यवाद, हरे कृष्ण। यदि कोई प्रश्न होंगे तो आप अनम्यूट करके पूछ सकते हैं। हरे कृष्ण प्रभु जी, ये आज की क्लास की एक रिकॉर्डिंग मिल सकती है? और क्योंकि मैं आपके ग्रुप में शामिल नहीं हूँ, इसलिए रिकॉर्डिंग से आपका भेज दीजिए पोस्ट में, तो बहुत अच्छी क्लास थी आज की, तो बहुत आनंद आया। थैंक यू। हरे कृष्ण जी माता जी, ये यूट्यूब पर मैं अपलोड करूंगा, मैं पिछले हफ्ते का भी जो हमारी कथा हुई उसे अपलोड करना भूल गया, तो दोनों कथा मैं पिछले शनिवार की और आज की कथा
घर जाकर अपलोड कर दूंगा। हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम प्रभु जी, वेरी वंडरफुल वंडरफुल क्लास प्रभु जी। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू टू पद्मावती माता टू गिव अस अपॉर्चुनिटी टू एसोसिएट विद टुडे, वेरी वंडरफुल क्लास प्रभु जी, रियली एंजॉयड प्रभु जी योर लेक्चर प्रभु जी। जस्ट यू टोल्ड हरे कृष्णा, आवाज क्लियर है प्रभु जी? इट्स यस विष्णुप्रिया प्रभु, आई कैन हियर यू, मैं अच्छे से सुन सकता हूँ। यस प्रभु जी बोलिए। हरे कृष्ण। ईशान किशन के लिए जो उम्मीद थी वैसा ही हुआ, उन्हें मुंबई इंडियंस से ही 15 करोड़ रुपए। हाँ प्रभु जी कहिए, मैं सुन पा रहा हूँ जी। प्रभु जी, प्रभु जी से आप बताए ना, बड़ा पाप छोटा पाप लघु पाप, एंड इस युग में धर्म क्या है और पाप क्या है प्रभु जी, फिर छोटा पाप क्या है बड़ा पाप क्या है प्रभु जी? पाप तो पाप होता चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, तो थोड़ा सा इफ पॉसिबल प्रभु बताइए प्रभु जी। हरे कृष्ण हरे कृष्ण। जैसे यदि कोई छोटी चोरी करता है, किसी की मूंगफली चोर लेता है, चना चना चोरी करता है किसी का, और वो पुलिस ने पकड़ा, तो उन्हें थोड़ा फटकार देंगे, डांटेंगे, बोलेंगे ऐसा फिर से मत करना, चलो भागो यहां से। अगर कोई किसी के घर में डकैती करता है, चाकू छुरी दिखाकर उनके सारे गहने जो कोई पैसा है घर पे सब चोर चोर लेता है और पुलिस पकड़ती है, तो उन्हें कैद कर देंगे, जेल भेज देंगे। और यदि कोई कोई यदि किसी का मर्डर करता है, किसी की हत्या कर देता है, तो हो सकता है कि उसे मौत की सजा मिल जाए, मृत्युदंड मिल जाए, जैसे कासब को मिला था जो आतंकवादी था मुंबई में पकड़ा गया था। तो किसी की मूंगफली चोरी करना, किसी का पॉकेट मारना, किसी घर में डकैती करना और किसी की हत्या करना, ये सारे गैर कानूनी कार्य है, सारे गैर कानूनी कार्य है, लेकिन दंड अलग अलग है, दंड सबका अलग अलग है। उसी प्रकार पाप भी कई प्रकार के पाप होते हैं, कई प्रकार के पाप होते हैं, लेकिन उनकी सजा, उनके लिए जो दंड मिलता है वो अलग अलग होता है। तो छोटे पाप भी है बड़े पाप भी है। सबसे बड़ा पाप है किसी का बलात्कार करना, किसी की हत्या करना, खास करके किसी स्त्री की हत्या करना, या किसी ब्राह्मण की हत्या करना, या गुरु के पत्नी के साथ संग करना, इन सबको महापातक कहा गया है। ये बहुत बड़े पाप है और छोटे पाप भी है, जैसे कोई थोड़ा झूठ बोलना, किसी अतिथि का स्वागत नहीं करना, ये सब पाप है, लेकिन ये किसी की हत्या करने के बराबर पाप नहीं है। तो पापों के भी अलग अलग ग्रेड्स है, उनका भी अलग अलग क्रम है, छोटे पाप है बड़े पाप है। और कलयुग में हम सभी बहुत सारे पाप करते हैं, और इसीलिए हमें गुरु की आवश्यकता है, क्योंकि गुरु हमें सिखाते हैं कि कैसे हम पापों से बच पाए, कैसे हमारे जीवन को पवित्र बनाए। जैसे श्रील प्रभुपाद जी कहते हैं कि कम से कम ये चार नियमों का पालन करना चाहिए, चार चीजें नहीं करनी चाहिए। अवैध स्त्री संग नहीं करना चाहिए, जो हमारी विवाहित पत्नी है केवल उसी स्त्री के साथ, हमारी जो धर्म पत्नी है उसी के साथ संग करना है, और किसी स्त्री के साथ संग नहीं करना, सोचना भी नहीं है। पर स्त्री को हमेशा माता के रूप में देखना है। कभी कोई हमें जुआ नहीं खेलना, कभी मांसाहार नहीं करना, मांस मच्छी नहीं खाना, और हमें कोई नशा पान नहीं करना है, शराब सिगरेट ये सब नहीं करना है। अगर ये हम चार नियमों का पालन करेंगे, नो मीट ईटिंग, नो इंटॉक्सिकेशन, नो इलिसिट सेक्स, नो गैम्बलिंग,
तो हम कई सारे जो महापाप है, जो बड़े बड़े पाप है, उनसे बच जाएंगे। तो इसीलिए श्रील प्रभुपाद जी जगत गुरु है, क्योंकि वो सारे जगत को सिखा रहे हैं कि कलयुग में पापों से कैसे बचे। और श्रील प्रभुपाद कहते हैं ये तो ठीक है, ये पाप से बचने का रास्ता है, चार नियमों का पालन करो, लेकिन इससे भगवत प्राप्ति नहीं होगी, इससे भगवत प्राप्ति नहीं होगी। भगवत ऐसा कहते हैं कि जो हिटलर थे ना, हिटलर जर्मनी के डिक्टेटर, वे ऐसा कहते हैं कि वे भी शाकाहारी थे। तो केवल शाकाहारी बनने से हमें भगवत प्राप्ति नहीं होगी, भगवत प्राप्ति के लिए हमें भजन करना होगा, भजन करना होगा। तो इसीलिए हमें हमारे जीवन में गुरु की आवश्यकता है, क्योंकि गुरु हमें बताते हैं कि क्या पाप है, क्या पाप नहीं है, कैसे पाप से बचे, और इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण भगवत प्राप्ति कैसे हो। इसीलिए गुरु चाहिए, और गुरु हमें शास्त्र सिखाते हैं ऐसा। हरे कृष्ण। थैंक यू सो मच। हरे कृष्णा। थैंक यू। हरे कृष्णा विष्णु प्रिय प्रभु, गुरु साधु शास्त्र तीनों। हरे कृष्णा। सीमा माता जी, हरे कृष्णा, आप कुछ कहना चाहते हैं? हरे कृष्णा प्रभु जी। समय है तो मैं पूछूं, नहीं तो फिर अगली बार पूछूंगी। आप पूछ लीजिए, अंतिम प्रश्न पूछ लीजिए। जी जी प्रभु जी, बस छोटा सा क्वेश्चन था कि फिर नाम अपराध क्यों लगता है प्रभु जी? हम नोइंगली अनोइंगली भगवान का नाम लेते हैं, पर बार बार नाम अपराध। हम सुबह जब महामंत्र से पहले पढ़ते हैं तो नाम अपराध तो बोला जाता है हमेशा, नहीं होना चाहिए नाम अपराध, तो वो थोड़ा बताएं। हरे कृष्णा प्रभु जी। भगवान नाम का उच्चारण करना तीन प्रकार का होता है, भगवान नाम जप तीन प्रकार का होता है। एक है नाम अपराध का स्तर होता है, जिसमें हम भगवान नाम का उच्चारण करते हैं, हरे कृष्ण महामंत्र का जाप करते हैं, लेकिन अपराध करते हैं, जो 10 प्रकार के अपराध है नाम अपराध, गुरु अवज्ञा, साधु निंदा आदि, जो ये 10 प्रकार के नाम अपराध है, हम ये नाम अपराध करते हैं। हम वैष्णवों की निंदा करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं, या गुरु महाराज की आज्ञा का उल्लंघन करते हैं, ये सारे नाम अपराध है। तो पहला स्तर है कि हम भगवान नाम का उच्चारण कर रहे हैं, भगवान नाम का जाप कर रहे हैं, लेकिन हमसे अपराध भी हो रहे हैं, इसे कहते हैं नाम अपराध का स्तर। दूसरा स्तर है नामाभास, जिसमें या इसे कहते हैं कि ऑफेंसलेस चैंटिंग, अपराध रहित जप, ये दूसरा स्तर है नामाभास। इसमें हम अपराध नहीं कर रहे, कोई वैष्णव अपराध नहीं कर रहे, नाम अपराध नहीं कर रहे, और भगवान नाम ले रहे हैं, लेकिन अभी तक हमें भगवत प्राप्ति नहीं हुई, अभी तक हम ये नहीं रियलाइज कर पाए, इस बात का हमें अभी तक अनुभव नहीं हुआ कि भगवान नाम भगवान से अभिन्न है। तो इसे कहते हैं नामाभास। ये अपराध रहित जाप है, लेकिन इसमें अभी तक भगवान का हमें अनुभव नहीं हुआ, इसे कहते हैं नामाभास। ये दूसरा स्तर है। और जो सर्वोत्तम स्तर है, तीसरा स्तर, उसे कहते हैं शुद्ध नाम। शुद्ध नाम वो स्तर है जब हम इस बात का अनुभव कर लेते हैं कि भगवान नाम ये नित्य मुक्तो नित्य शुद्धो अभिन्नत्वा नाम नामिनो, भगवान नाम भगवान से अभिन्न है, नाम और नामी में कोई भेद नहीं है, इस बात का हमें अनुभव हो जाता है। और जब हम भगवान नाम लेते हैं ना, जब हरे कृष्ण बोलते हैं तब हमें राधा कृष्ण के लीलाओं की स्फूर्ति होती है, इसे कहते हैं शुद्ध नाम। जैसे श्रील प्रभुपाद जी शुद्ध नाम करते थे। तो ये है सर्वोत्तम स्तर। हमारे जीवन की यही अभिलाषा है कि हम किसी दिन शुद्ध नाम कर सके, और शुद्ध नाम ये भगवत कृपा से ही संभव है। तो ऐसे तीन स्तर है। तो हम सुबह में जाप शुरू करने से पहले, जाप प्रारंभ करने से पहले जो 10 नाम अपराधों का स्मरण करते हैं ना, वो इसीलिए कि हम नाम अपराध के स्तर से उठकर कम से कम नामाभास के स्तर तक जा सके, और फिर नामाभास के स्तर पर दीर्घ काल तक जाप करने से हमें शुद्ध नाम का स्तर प्राप्त हो जाएगा, जिसमें भगवत प्रेम मिलता है। तो जो नाम अपराध का स्तर है उसमें पाप कटते हैं, जो नामाभास का स्तर है उसमें मुक्ति मिलती है, और जो शुद्ध नाम का स्तर है उसमें भगवत प्राप्ति होती है। हरे कृष्ण। थैंक यू प्रभु जी, बहुत सुंदर। थैंक यू सो मच प्रभु जी। हरे कृष्ण। दासोस्मी। बहुत बहुत धन्यवाद कृष्णकथा देश के भक्तों। अगले शनिवार को यदि भगवान चाहेंगे तो अगले शनिवार को इसी वक्त मिलेंगे। पद्मावती माता जी बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण। जय श्री प्रभुपाद। थैंक यू सो मच प्रभु जी। सॉरी प्रभु जी, इन बिटवीन आई हैड सम वर्क, सॉरी।
नहीं कोई बात नहीं, बहुत धन्यवाद प्रभु जी, धन्यवाद। हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, हरे कृष्ण।